Hello students, good morning all of you. How are you? Are you fine? Very good. First of all, day 2820 SW then days today Thursday. Read and write sound of E. E की साउंड मैंने आपको बताई थी क्या होती है ए. अब देखिए ई जी कल हमने आपको 2 लेटर वर्ड करवाए थे. आज हम उन 2 लेटर्स वर्ड से 3 लेटर वर्ड करवाएंगे. ओके. ई जी एग, ई डी एज, EN और ET एट. ओके. आज हम इनके साथ 4 वर्ड्स करवाएंगे आपको 3 लेटर्स के. बी की साउंड ब और ये आपको पता है EG एग है तो हमने यहाँ सारे में एग लिखा हुआ है और हमने जो फर्स्ट लेटर है उसको हमने चेंज किया हुआ है. ब एग बैग. एल की साउंड होती है ल एग लेग. ई की साउंड ए और ये डबल जी लिखा है तो हम इसे बोलेंगे एग. पी की साउंड होती है प पैग. अब ED एड के पढ़ेंगे हम. ब एड बेड. बी की साउंड ब और एड बेड. एफ की साउंड होती है फ फेड. आर की साउंड र रेड. एल की साउंड ल लेड. अब हम पढ़ेंगे एन की. पी ये है एच की साउंड होती है और एन हैन. पी की साउंड पे एन पेन. टी की साउंड होती है टन. डी की साउंड डैन. एट. जी की साउंड गेट. जे की साउंड क्या होती है जे और पीछे आपने सभी में एट पढ़ना है जेट. पी की साउंड पे एट पैट. एन की साउंड होती है न एट नेट. ओके. फिर से एक बार फिर रिपीट करेंगे. देखो यहाँ पे सारे में एग लिखा हुआ है. हमें बस फर्स्ट लेटर को चेंज करके लिखना है. मेरे साथ साथ बोलो बैग लेग एग पैग. इसमें हमें पढ़ना है एड बैड फेड रेड लेड. इसमें हम पढ़ेंगे एन पैन पैन टेन डेन. इसमें हम पढ़ेंगे एट गेट जेट पेट नेट. ओके बच्चों, आपको ऐसे ही इन वर्ड्स को अच्छे से पढ़ना है और अपनी कॉपी में सुंदर सुंदर राइट करना है. ओके.